दोस्तों, यदि आपके छाती में बहुत ज़्यादा दर्द है, यानी चेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन है और साथ में इन्फ्लामेशन भी है, यानी ब्रोंकाइटिस है, ब्रोंकाइटिस की इन्फ्लामेशन हुई हुई है और बहुत ज़्यादा शरीर में दर्द रह रहा है और फीवर भी साथ में आया हुआ है, तो आप एक छोटी सी एक रेमेडी जो आपके लिए बहुत काम की है। इसमें क्या करना है आपको, इसमें सिर्फ आपको सौंठ लेनी है, हल्दी लेनी है और काली मिर्च लेनी है। इनको बराबर बराबर अमाउंट में लेके अलग अलग पीस लें। पीसने के बाद 4-4 चम्मच लेकर एक किसी बर्तन में डाल के उसके अंदर उसको अच्छे से हिला लें और 2 ग्राम सुबह, 2 ग्राम शाम गुनगुने पानी से लेना है आपको। देखिए इसके कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं, कितना ज़्यादा आपको आराम मिलेगा। हफ्ता 10 दिन लग